HP लैपटॉप से HP Pavilion x360। इसमें शॉर्टिंग है, जैसा कि आपने देखा मशीन में वोल्टेज मशीन शॉर्ट दिखा रहा है। तो आज मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि शॉर्टिंग कैसे रिमूव करते हैं। सबसे पहले तो ट्रेस आउट करना पड़ेगा कि शॉर्टिंग है कहाँ पे। ओके गाइस, एक प्रॉप को ग्राउंड रख लो। नाइनटीन वोल्ट का शॉर्ट दिखा रहा है। ये कैपेसिटर शॉर्ट दिखा रहा है। अब हम इसको चेंज करके देखेंगे। शॉर्टिंग निकल गया है, ये कैपेसिटर शॉर्ट है। जैसा कि आप देख सकते हैं शॉर्टिंग निकल गया। अब लैपटॉप्स की ये लाइट भी जल गई। इसको हम ऑन करके देखते हैं। डिस्प्ले सही दिखाता है। Thanks for watching my video. Please like, share and subscribe for more update.